सुबह उठते ही नाक बंद रहना, बार-बार छींके आना, नाक से पानी आना, ये कंप्लेन आजकल हर दूसरा व्यक्ति का रहता है। और इसके लिए एक बहुत ही आसान और इफेक्टिव उपाय है नस्यम। रोज सुबह नहाने के बाद अनु तेल को हल्का सा गुनगुना करके अपने दोनों नोज में 2-2 ड्रॉप डालें। ऐसा डेली डेली करने पर ये नोज की ड्राइनेस, कंजेशंस, बार-बार छींके आना, इरिटेशंस रहना जैसी समस्याओं को दूर करेगा। तो इसे आज से ही अपनी दिनचर्या में शामिल करें और फर्क देखें। और ये वीडियो उन लोगों से जरूर शेयर करें जो इन सारी समस्याओं से हमेशा परेशान रहता है।